हेलो फ्रेंड, मैं हूँ मोबाइल इंजीनियर। मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो मेरा चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप मेरा सब्सक्राइबर है तो मेरा वीडियो देखने के लिए और मेरा साथ देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैं आपको दिखाऊंगा डिस्प्ले के बारे में कुछ सॉल्यूशन, या जो मेरा पिछले वाला वीडियो था कि मैं डिस्प्ले का इस टच आईसी को चेंज किया था, तो इस टच आईसी को चेंज करने से क्या क्या प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है, या डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रहा है या वगैरह वगैरह, जितना भी सारे प्रॉब्लम्स है मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा। मैं आपको दिखाऊंगा कि डिस्प्ले में अगर कौन सा रजिस्टर, कैपेसिटर या कुछ भी कॉइल वगैरह ख़राब हो सकता है, तो मैं आज वो आपको बताऊंगा, या फिर इधर सब मार्क करके आपको दिखाऊंगा। ये टच आईसी जो मैंने आपको चेंज करके दिखाया था, ये टच आईसी आपको चेंज करने से क्या क्या प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिलेगा। आपका जब डिस्प्ले में कुछ तरफ काम नहीं कर रहा है, जैसे देख सकते हैं स्टार, ज़ीरो या 1 to 5 या बीच बीच में कुछ जगह पर काम नहीं कर रहा है, तो आप इस आईसी को चेंज करने से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। या आपका डिस्प्ले टोटली काम नहीं कर रहा है, टच काम नहीं कर रहा है, तो आपको इस आईसी को चेंज करने से आपका टच पैड काम करेगा। लेकिन एक चीज़, अब जब इस आईसी को चेंज करेंगे, तो मैंने जो वीडियो में दिखाया था टच आईसी चेंज करते वक्त मैंने क्या किया था, इस टच आई जो ऊपर का जो पत्ते है, ये पत्ते को मैंने हल्के से निकाला था। निकालने के बाद इसका नीचे आपको कुछ ऐसे चीज़ रखना चाहिए कि उसका नीचे को जो ये एलसीडी है उस पर हीट ना पहुंच पाए। तो मैंने एक स्टील का वो कुछ रखा था। उसके बाद मैंने इसको थोड़ा सा हल्का सा, और हीटिंग तो आपको खुद निर्णय करना पड़ेगा कि कितना हीटिंग ये ले सकता है, उसी से आपको हीटिंग करना पड़ेगा। ज़्यादा हीटिंग अगर आप डाल देंगे इसके ऊपर, तो ये आईसी का नीचे जो पत्ते हैं ये इसमें बबल आ जाएगा। अगर एक बार बबल आ गया तो आपका ये पत्ते ख़राब हो जाएगा। फिर ये तो गया टच के ऊपर। फिर आपको क्या करना है, फिर भी नहीं हुआ, पहले तो आपको इसको चेंज करना चाहिए। इससे ज़्यादातर तो पसीने या पानी जाकर ये ख़राब होता है, ज़्यादातर यही से प्रॉब्लम आती है, ये ख़राब होता है। उसके बाद आपको ये इधर देखिए एक रजिस्टर है, इस रजिस्टर को आप चेंज कीजिए। आईसी को अच्छी से देखिए चारों तरफ कहीं पर भी लिक्विड है कि नहीं है। अगर ये सिर्फ ये इतना इतना सारे जितना है, ये सब टच के लिए काम करेगा। एलसीडी का कुछ भी फंक्शन इसमें नहीं है, ये सिर्फ टच के लिए है। अगर टच पैड में कुछ बीच बीच में काम नहीं कर रहा है, तो आपको इस चीज़ पर काम करना पड़ेगा। और ध्यान से फ्रेंड, ये जैसे लगा हुआ है ऐसे लगाते वक्त आप हीटिंग मत कीजिए, नहीं तो पीछे का जो एलसीडी है ये ख़राब हो सकता है। और एक बात, मैंने जो वो वाला वीडियो डाला था और जो मैंने ये सॉल्यूशन आपको बता रहा हूँ, सारे यूट्यूब में ढूंढ कर भी आपको ये वाला सॉल्यूशन कहीं पर भी नहीं मिलेगा। तो मेरा वीडियो, वो जो वाला मैंने वीडियो यूट्यूब में अपलोड किया था, सबको इतना पसंद आया। थैंक यू मेरा वीडियो देखने के लिए और मेरा वीडियो आपको पसंद आने के लिए। और फिर एक बहुत बड़ी समस्या है J7 में क्या होता है, डिस्प्ले लाइट हाफ ब्लिंक होता है। ये हाफ ब्लिंक होने का जो प्रॉब्लम्स है, वो तो किसी का भी पास इसका सॉल्यूशन नहीं है। लेकिन मैं एक चीज़, मैंने खुद उस सॉल्यूशन को किया था और मैं सक्सेस हुआ था, तो मैं आपको बता रहा हूँ वो सॉल्यूशन कौन सा चीज़ से आपको सक्सेस होंगे। देखिए डिस्प्ले में J7 में तो आपको दो मिलेगा। इधर देखिए एक डायोड है, इसका पास अब डायोड का सिंबल भी दिया हुआ है। ये पॉजिटिव है, ग्राउंडिंग है। तो अब जब डायोड निकालोगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि वो कौन सा पॉजिटिव है कौन सा ग्राउंडिंग है, तो इधर सिंबल देख रखा है। देखिए मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ। देखिए इधर एक डायोड है, ये आपका ये रजिस्टर आएगा, ये कैपेसिटर से ज़्यादा प्रॉब्लम आएगा। आपको एक चीज़ ध्यान से देखना है कि कैपेसिटर में किसी के आसपास लिक्विड है कि नहीं है। अगर नहीं है, अगर आपका डिस्प्ले लाइट ब्लिंक हो रहा है, J7 हो, कोई भी मॉडल हो, मदरबोर्ड सही तरह चल रहा है, डिस्प्ले लाइट ब्लिंक आ रहा है, तो आप उसमें जितना सारा डायोड है, दूसरे कोई ख़राब एलसीडी या टूटा हुआ एलसीडी, उसमें से निकलकर ये डायोड जैसे लगा हुआ है वैसे ही लगा दीजिए। लेकिन हाँ, डायोड चेंज करते वक्त आपको एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा, जब आप इस डायोड को चेंज करेंगे तो आपको इस पत्ते को निकालना पड़ेगा एलसीडी से। ऐसे देखिए मैं आपको निकाल के दिखा रहा हूँ।
ध्यान से, नहीं तो ये मेरा वाला एलसीडी ख़राब है। कोई नहीं, मैं तो सिर्फ आपको दिखाने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। आप इसको निकाल लीजिए, ऐसे अच्छी से आसानी से निकाल आएगा। अगर नहीं निकला तो थोड़ा सा इधर कुछ भी आप जो भी यूज़ करते हैं उसको दे दीजिए। देने के बाद ये अच्छी से आ जाएगा। उसके बाद आपको इसके नीचे कुछ रखना पड़ेगा, जैसे कि इसका ऊपर हीटिंग ना आए, सिर्फ हीट इसके ऊपर रखें। फिर आप कुछ भी हो, आयरन हो या आप जो चीज़ यूज़ करते हैं इसको निकालने के लिए, उस चीज़ से अच्छी से इनको निकाल लीजिए। फिर ध्यान से आसपास की कुछ भी कैपेसिटर नहीं टूटना चाहिए, ध्यान से डायोड को लगा दीजिए। डायोड चेंज करने से आपका जो हाल्फ डिस्प्ले लाइट ब्लिंक का प्रॉब्लम था वो आपका पूरा का पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड, में डिस्प्ले में ज़्यादातर प्रॉब्लम तो नहीं होता है, मदरबोर्ड का प्रॉब्लम होता है। अगर मदरबोर्ड सही है फिर भी आपका डिस्प्ले में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस चीज़ को, इस ट्रिक को काम कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और एक चीज़ देखिए, ये जो कनेक्टर है, इस कनेक्टर से भी बहुत प्रॉब्लम आती है। तो कनेक्टर को पहले आपको कनेक्टर के चारों तरफ छोटा जो आयरन है उससे आप इसको रिसोल्डर कीजिए, उससे भी प्रॉब्लम सॉल्व होगा। या ब्लेड या कुछ चीज़ से आप उसको घिस के क्लीन कीजिए, फिर डिस्प्ले से ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आपका डिस्प्ले पानी में गिरा है, डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रहा है, एक चीज़ मैं बता देता हूँ, मेरा बहुत सारा फ्रेंड है जिन्होंने मुझे कमेंट करके बताया था कि मेरा डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रहा है, मदरबोर्ड सही तरह चल रहा है, लेकिन डिस्प्ले को कैसे रिपेयर करें। तो फ्रेंड, एक बात, अगर डिस्प्ले में लाइट चला गया है तो एमोलेड एलसीडी है। देखिए एक चीज़, इसका अंदर कुछ भी एलईडी या कोई लाइट नहीं रहता है, इसका हर एक जगह पर पिक्सेल रहता है। वो कुछ लिक्विड से कंपनी पिक्सेल देता है, तो वो सिर्फ वो पिक्सेल ही इसके अंदर जलता है, इसके अलग सा कोई लाइट नहीं होता है इसके अंदर। तो इसीलिए अगर कोई एलसीडी में लाइट चला गया है तो आपका लाइट रिपेयर नहीं कर पाओगे, अगर एलसीडी से वो लाइट प्रॉब्लम आया है तो। और अगर थोड़ा सा भी किसी तरह टूट गया है, इसका अंदर बाहर सही है लेकिन आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा है, एलसीडी को आप अच्छे से देख लीजिए, थोड़ा सा भी टूट जाए तो भी इसमें लाइट नहीं आएगा, क्योंकि मैंने जो बताया है कि इसके अंदर सारे के सारे पिक्सेल एक के साथ एक जुड़ा रहता है और वो सारे पिक्सेल ही इसके अंदर जलता है, इसके अंदर अलग से कोई लाइट नहीं होता है। तो फ्रेंड, मैंने जो डिस्प्ले का प्रॉब्लम था, और ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाया है कि पिछले बार जो मैंने वो वीडियो बनाया था उसमें मैंने बातें नहीं कर पाया था कि डिस्प्ले का जो आईसी चेंज किया था वो क्यों चेंज किया था, और अब आईसी ख़राब है कि नहीं है आपको कैसे पता चलेगा। तो मैंने तो बता ही दिया है कि डिस्प्ले में कुछ जगह थोड़ा बहुत जगह काम कर रहा है, थोड़ा जगह काम नहीं कर रहा है, एक चीज़ काम कर रहा है, एक चीज़ अगर आप इधर टच कर रहे हैं इधर काम हो रहा है, तो फिर आपको ये आईसी चेंज करना पड़ेगा। ये होता है टच आईसी। और अगर आपका डिस्प्ले हाल्फ ब्लिंक हो रहा है तो आपको इस डायोड को चेंज करना पड़ेगा, उससे आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो मेरा वीडियो फ्रेंड पूरा देखने के लिए शुक्रिया, मेरा साथ रहने के लिए शुक्रिया। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं, और फिर मेरा वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलिए। मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।